तो आज का जो मेरा कॉल था वो टॉप लोड वॉशिंग मशीन से रिलेटेड था। कस्टमर का कंप्लेन ये था कि उनका जो वॉशिंग मशीन है वो हेलीकॉप्टर बन चुका है। मैंने पूछा हेलीकॉप्टर, बट वो कैसे? तो कस्टमर ने मुझे बताया कि भैया जब वो लास्ट में स्पिन होता है तो इतनी ज़्यादा आवाज़ करता है कि ऐसा लगता है कि मेरे घर पे हेलीकॉप्टर लैंड कर रहा है। तो पहले आप लोगों को हेलीकॉप्टर वाली आवाज़ सुनाता हूँ, फिर उसकी प्रॉब्लम क्या थी वो डिस्कस करेंगे। आवाज़ तो आप लोगों ने सुन ही लिया है। अब डिस्कस करते हैं कि ये कंप्लेन क्यों आ रहा था। तो सबसे पहले ये वॉशिंग मशीन को पूरे 10 ईयर कंप्लीट हो चुके थे और ये जो है गियरबॉक्स की वजह से प्रॉब्लम दे रहा था। गियरबॉक्स को चेंज किए बिना इसका दूसरा कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो यही था आज का हमारा छोटा सा वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो फिर अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे वापिस।